हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे इस तरह की क्यूट सी लिटिल ड्रेसेस जिसे आप किचन के जैसे यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम एक स्लिप नॉट बनाएंगे। अब हम 16 चेन्स बनाएंगे। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच से अटैच कर लेंगे। अब हम 2 चेन बनाएंगे। अब हम इस रिंग में 32 डबल क्रोशेट्स बनाएंगे। अब हम सेकेंड चेन में स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे और धागा कट कर लेंगे। ये हमारा नेक पोर्शन तैयार हो गया है। अब हम स्कर्ट का पोर्शन बनाएंगे दूसरे रंग से। इसके लिए हम सबसे पहले एक स्लिप नॉट बनाएंगे और हम इसे किसी भी एक स्टिच में अटैच कर लेंगे। अब हम 2 चेन्स बनाएंगे और सेम स्टिच में एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। अब हमें इस अगली 7 स्टिच में एक एक डबल क्रोशेट्स बनाने हैं, यानी कि टोटल 8 डबल क्रोशेट फ्रंट साइड में। अब हम 8 स्टिचेस स्किप कर लेंगे जो कि हमारा स्लीव बनेगा, और 9 स्टिच में हम डबल क्रोशेट बनाएंगे। अब हमें अगली 7 चेन में एक एक डबल क्रोशेट्स बनाना है, यानी कि टोटल 8 डबल क्रोशे। ये बैक पोर्शन है। अब हम 8 स्टिचेस स्किप करेंगे और पहली जो 2 चेन्स बनाई थी उसकी दूसरी चेन में स्लिप स्टिच से अटैच कर लेंगे। अब हम 2 चेन बनाएंगे और अब हमें हर एक स्टिच में 2-2 डबल क्रोशेट्स बनाने हैं, यानी कि इस राउंड में हमारे टोटल 32 डबल क्रोशेट्स बनेंगे। अब हम सेकेंड चेन में स्लिप स्टिच से अटैच कर लेंगे। दो चेन बनाएंगे। इस राउंड में हमें एक डबल क्रोशेट एक स्टिच में, 2 डबल क्रोशेट अगली स्टिच में, फिर से एक डबल क्रोशेट अगली स्टिच में,
इस तरह से ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लेना है। टोटल 48 डबल क्रोशेट्स बनेंगे इस राउंड में। अब हम सेकेंड चेन में स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे और धागा कट कर लेंगे। अब हम बॉर्डर का पोर्शन बनाएंगे पहले कलर से। उसके लिए हमें एक पहले स्लिप नॉट बनानी है और किसी भी एक स्टिच में धागा अटैच कर लेंगे। इसके बाद हम चेन वन बनाएंगे और अगली स्टिच में एक स्लिप स्टिच बनाएंगे। फिर से एक चेन बनाएंगे और अगली स्टिच में स्लिप स्टिच बनाएंगे। तो हमारा बॉर्डर का पैटर्न बनता है चेन वन स्लिप स्टिच, चेन वन स्लिप स्टिच। इस तरह से पूरी बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लीजिए। हमारी ब्यूटीफुल फ्रॉक बनके रेडी है। ये जो भी लूज धागे हैं इसे आप छुपा लीजिए। अब इस फ्रॉक को आप इस तरह से मोती से सजाएं या फिर छोटे फ्लावर्स लगा लें, छोटा रिबन लगाएं, जैसे आपकी मर्जी वैसे आप इसे डेकोरेट करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।